Good morning, dear students. Today we are here with our English topic poem 3, Rain on the Roof. And our poet is Scott Skinny. Okay. So, Rain on the Roof itself says that we are going to talk about the rainy season, right? So, in this poem, our poet, that is Scott Skinny, tells us the thinking about when he hears the sound of the rain falling, right? Means what type of feelings he is getting through the rain, right? He becomes a little bit emotion, sad, and then he's having a type of a mood swing, we can say, sir, right? That sometime he feels very much sad, and then after sometime he feels very much happier. Means there is a, we can say, he's quite moody according to the atmosphere. Okay, next, he have lots of emotions, attachment with the rain. So he is describing his all such thoughts with this poem. So let's move on. Rain on the Roof, Scott Skinny. First of all, let's read the summary of the poem. This poem tells us what the poet is thinking about when he hears the sound of the rain falling. Okay, so what the poem is about, that is, while the rain falling, right, this type of sound poet hears, that he thinks about that sound. Okay, so what he thinks, see, the poem praises the healing power of nature's rain. Okay, so nature is always have that sort of healing power. Okay, healing power, heal karna matlab ke aapke jaise if you are sad, right, तो एटमॉस्फियर आपको ऐसा कर देता है कि समटाइम्स इट मेक्स अस यू हैप्पी, राइट, आपको सूदिंग फीलिंग देता है. ओके, सो इन सच मैनर वी कैन से कि नेचर हैव दैट हीलिंग पावर. फॉर एग्जांपल, बहुत जैसे समर सीजन चल रही है, राइट, इट्स क्वाइट हीट एंड ऑल सच. ओके, टेम्परेचर बहुत हाई है, हम थक चुके हैं, वी वॉन्ट रेन नाउ. ओके, बट वॉट हैपन्स वेन रेन कम्स, वी फील दैट हम हील हो गए. ओके, हमारा जैसे दुख दर्द दूर हो गया, वी कैन से. सो दैट सॉर्ट ऑफ पावर, हीलिंग पावर नेचर्स हैव, एंड हियर अकॉर्डिंग टू पोएट दैट हीलिंग पावर इज इन द रेन, स्पेशली व्हेन हर्ड फ्रॉम अ कोजी बेड इन अ लवली कॉटेज. व्हाट इज सेइंग, टू एंजॉय दैट रेन, टू एंजॉय द फॉलिंग ऑफ रेन और दैट साउंड, राइट, वो स्पेशली कब मजा आता है, व्हेन we are in our cozy bed, that we can say warm bed in a lovely cottage. So he might be living in a lovely cottage, we can say cottage, a small type of house, we can say kutiya jo hum kehte hain. Okay, the poet says that it is a pleasant to live and sleep comfortably in a cottage on a rainy night. Especially he is mentioning the rainy night here, right? What he is saying, that it is a pleasant to live and sleep in that कंफर्टेबल कॉटेज. वो कब कंफर्टेबल फील करता है उस कॉटेज में, ड्यूरिंग दैट रेनी नाइट, व्हेन द टिंकल ऑफ द रेन ब्रिंग्स ड्रीमी फैंसीज एंड ही रिकलेक्ट्स द फॉन्ड मेमोरीज ऑफ द पास्ट, राइट. सो जो टिंकल, टिंकल वी कैन से इट इज अ टाइप ऑफ साउंड ऑफ अ रेन, राइट, तो वो टिंकलिंग ऑफ रेन से ही फील्स लाइक ड्रीमी, राइट, वो बहुत सारे ड्रीम्स देखने लगता है. इट माइट बी फ्यूचरिस्टिक, समटाइम इट माइट बी के वो सारी अपनी यादें रिकॉल कर रहा है, राइट. सो वो जो फॉन्ड मेमोरीज है, फॉन्ड मेमोरीज मतलब लाइक वन, फॉन्ड ऑफ, ऐसी मेमोरीज जो हमारे लिए यादगार हो, राइट, वो सारी फॉन्ड मेमोरीज को वो रिकलेक्ट करता है अपने पास्ट की. ओके, एट वॉट टाइम, वेन रेन कम्स, वेन द टिंकलिंग ऑफ द रेन साउंड कम्स. ओके, द रेन इज दस एन इंस्ट्रूमेंट ऑफ ब्यूटिफुल मेमोरीज ऑफ द पास्ट ईयर्स, राइट. सो वी कैन से इट इज एन इंस्ट्रूमेंट थ्रू विच वी कैन रिकॉल आर ब्यूटिफुल मेमोरीज ऑफ द पास्ट ईयर. एंड वॉट इज दैट इंस्ट्रूमेंट, दैट इज रेन. द साउंड ऑफ रेन फॉलिंग लेक्स द पोएट टू दिस सॉरी takes the poet to this childhood when the fondest memory of his mother is stirred or brought before him in all her gentle loveliness. What he's saying, that the sound of that rain falling, right, it takes him aback, right, to his childhood time. Okay, so through this rainy season, right now he is a quite grown up man. Okay, but whenever rain comes, or right now if it is raining, he is going back, or he is thinking all of his fond of memories, he is thinking about that, and suddenly wo apne childhood memories mein pahunch gaye hai, right, and that is the fondest memory of his mother.
वो अपनी मम्मी की मेमोरीज में चले गए हैं, वो अपनी मम्मी को याद कर रहे हैं, अपने बचपन के दिन याद कर रहे हैं। एंड वो जो जेंटल लवलीनेस था अपनी मदर के साथ, या वो जो रिलेशन था, कहीं ना कहीं वो रिकॉल कर रहे हैं, बिकॉज इट इज वन ऑफ द फॉन्डेस्ट मेमोरी ऑफ द पोएट। ओके, सो नेक्स्ट कम्स द एक्सप्लेनेशन। सी आई हैव गिवन द एक्सप्लेनेशन ऑफ द पोएम फर्स्ट हियर एंड देन लाइन टू लाइन विल गोइंग टू डिस्कस इट। ओके, सो एक्सप्लेनेशन देखो, इन दिस पोएम द पोएट सेज दैट स्टार्स ऑफ द स्काई आर नॉट विजिबल बींग कवर्ड बाई क्लाउड्स। सो क्या कह रहे हैं पोएट्स यहाँ पे, के स्टार्स ऑफ द स्काईज आर नॉट विजिबल। स्काई जो है राइट, उसमें स्टार्स जो है वो कंप्लीटली इनविजिबल हो गए हैं। राइट, क्यों विजिबल नहीं है? क्योंकि अभी का एटमोसफियर क्या कैसा हो गया है, इट इज बिंग कवर्ड विथ क्लाउड्स, और वी कैन से अ क्लाउडी एटमोसफियर। ओके, सो स्टार्स विजिबल नहीं है, इट इज बिंग क्लाउडी एटमोसफियर, दैट मीन्स वी कैन से कि बारिश आने की तैयारी हो चुकी है। ओके, ही सेज दैट द डार्कनेस इज मेकिंग हिम सैड एंड रिफ्लेक्टिव एंड द रेन ऑल्सो सीम्स टू मिरर हिज इमोशन एज इट लुक्स लाइक टीयर्स फॉलिंग सॉफ्टली फ्रॉम ह्यूमन आईज। क्या कह रहा है यहाँ पे पोएट, दैट डार्कनेस इज मेकिंग हिम सैड, क्योंकि सडनली फॉर एग्जाम्पल कि अभी का हमारा एटमोसफियर यही ऐसा ही है शायद, राइट, कि अभी तो ऐसा था कि एकदम सनी डे था या अच्छा खासा सनशाइन था, एंड सडनली देयर कम्स क्लाउड्स एंड इट बिकम्स डार्क। ओके, तो वो जो सडन डार्कनेस आता है, दैट सडन डार्कनेस मेक्स पोएट सैड। वो सडन डार्कनेस वो उसे सैड कर देता है, रिफ्लेक्टिव कर देता है, कहीं ना कहीं ही बिकम्स इमोशंस, या फिर एक ऐसा मूड स्विंग हो जाता है कि वो बहुत ज्यादा मायूस हो जाता है बिकॉज ऑफ दैट डार्कनेस, क्योंकि वो उस डार्कनेस को कहीं ना कहीं अपनी इमोशंस के साथ कंपेयर कर रहा है। सी द रेन ऑल्सो सीम्स टू मिरर हिज इमोशंस, राइट, वो रेन के आने से पहले का जो एटमोसफियर है वो उसे इमोशंस कर रहा है, वो बहुत ज्यादा सैड फील कर रहा है। एज इट लुक्स लाइक टीयर्स फॉलिंग सॉफ्टली फ्रॉम ह्यूमन आइज, उसे ऐसी फीलिंग आ रही है कि क्लाउड्स में से बारिश नहीं आने वाली है, रेनफॉल नहीं आने वाला है। इंस्टेड ही फील्स लाइक द टीयर्स आर फॉलिंग सॉफ्टली फ्रॉम द ह्यूमन आइज, ऐसा फील करता है वो कि ह्यूमन बींग्स या वो रो रहा है, और वही वही उसके जो आंसू है वो एज अ फॉर्म ऑफ रेन, इन अ फॉर्म ऑफ रेनफॉल गिरेगी। राइट, सो समवेयर दैट इज सी दिस इमोशन इज द व्हेन इट बिकम्स डार्क। ओके, बट द ओनली थिंग दैट कैन ब्रिंग जॉय टू द पोएट इज टू कर्ल अप विद द पिलो इन द बेड ऑफ अ रूरल कॉटेज। ओके, सो एक ही चीज सडनली क्या हो रहा है कि वो एक ही चीज उसे अभी ध्यान में आ रही है, टू ब्रिंग हिज जॉय बैक, एंड दैट जॉय इज टू कर्ल अप विद हिज पिलो। ओके, इन अ वॉर्म बेड, कोजी बेड में जाके सोना, राइट, और अपने पिलो के साथ, एंड दैट इज फॉर हिम इज अ जॉय। ओके, दैट इज द जॉयस पार्ट ऑफ रेन। ओके, एंड दैट इज ऑल्सो इन अ रूरल कॉटेज, रूरल यानी एक जैसे गाँव में एक छोटा सा घर होता है या कॉटेज वी कैन से। ओके, दो द रूम्स ऑफ द कॉटेज मे बी स्मॉल एंड इल इक्विप्ड, ये इस पॉसिबिलिटी है कि क्योंकि वो कॉटेज है, ओके, कुटिया जैसा कुछ है, ओके, सो ऐसा हो सकता है कि वो कॉटेज के जो रूम है वो बहुत स्मॉल होंगे, और ये रूरल कॉटेज है, गांव का एक ऐसा कॉटेज दिखाया तो माइट बी, विलेज का एक कॉटेज है तो माइट बी, वहां के रूम्स छोटे होंगे, इल इक्विप्ड भी होंगे, इतने सारे इक्विपमेंट्स नहीं होंगे, वेल सेटल एक घर नहीं होगा। द साउंड ऑफ रेनबो रेन ड्रॉप्स कैन एनेबल हिम टू रिकवर फ्रॉम हिज सैड एंड ग्लूमी मूड, बट वट हैपन, जैसे हमने ऊपर ही डिस्कस किया कि एट द टाइम ऑफ डार्कनेस ही बिकम सो मच सोरोफुल, राइट, ही बिकम सो मच सैड, एज इफ हिज सैडेस्ट इमोशंस आर कमिंग आउट, एंड सडनली वट हैपन्स वेन रेन स्टार्टेड फॉलिंग, दैट साउंड ऑफ रेन फॉर रेन ड्रॉप्स, राइट, उसके मूड को कंप्लीटली रिकवर कर दिया रेन ड्रॉप्स ने। ओके, तो वो एक जो शायद कहीं ना कहीं वो एक फीलिंग है कि छोटा सा रूम है या छोटा सा घर है, वट एवर टाइप ऑफ दैट नेगेटिव फीलिंग्स इज बीइंग जस्ट गॉन अवे बिकॉज ऑफ दिस रेन ड्रॉप्स, वो अब सडनली एक फ्रेशनेस फील कर रहा है, एकदम ग्लूमी मूड उसका हो चुका है अब। ओके, द पॉइंट डिस्क्राइब हाउ द रेन ड्रॉप्स मेक अ टिंकलिंग साउंड एज दे फॉल ऑन द शिंगल्स ऑफ द रूफ। फर्स्ट ऑफ ऑल, वॉट इज शिंगल्स? शिंगल्स वी कैन से अ रेक्टेंगुलर टाइल्स, ओके, यूज ऑन स्लोपिंग रूफ, क्योंकि हो सकता है कि
जो पोएट है वो एक ऐसे विलेज में रहता है जहां पे बारिश सबसे ज्यादा होती हो, राइट? इट इज अ टाइप ऑफ विलेज वेयर देर इज अबंडेंट रेनफॉल, एक्सेसिव रेनफॉल होने की वजह से यूजुअली जो घर होते हैं वहां के, जो जहां जहां एरिया में, जैसे भी कोई ऐसा स्टेट या सिटी ले लो जहां सबसे ज्यादा बारिश होती है ना, वहां वो लोग जनरली रूफ्स वाले घर बनाते हैं, सो दैट स्लैंटिंग रूफ्स रखते हैं, सो दैट कि वो जो बारिश है उसका पानी जमा ना हो और वो चला जाए, ओके, नीचे आ जाए। तो यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही एक कॉटेज है पोएट का। तो शिंगल्स का मतलब होता है कि रेक्टेंगुलर टाइल्स जो स्लोपिंग रूफ पे रखी जाती हैं, ओके। अब उस रूफ पे रेनड्रॉप्स की आवाज आ रही है एंड इट साउंड्स लाइक टिंकलिंग, ओके। सो टिंकलिंग सा जो रेनड्रॉप्स का आवाज आ रहा है, राइट, उसके रूफ के शिंगल्स पे, शिंगल्स दैट इज अ रेक्टेंगुलर टाइल्स। इट साउंड मेड बाय द रेन इज रिपीटेड द नेक्स्ट इंस्टेंट बाय द बीटिंग ऑफ हिज हार्ट, राइट? व्हाट ही वांट्स टू से, ईच साउंड मेड बाय द रेन, जो हर एक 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 ड्रॉप में जो साउंड आता है, राइट? हमें पता है कि हमारे अगर इवन टैप में से भी थोड़ा सा पानी ड्रॉप भी गिर रहा है तो भी आवाज आता है हमें, सो दिस इज रेन, ओके। और वो भी टाइल्स पे, रूफ पे, स्लैंटिंग रूफ पे जो वो बारिश गिरती है उस पे ज्यादा आवाज आता है। सो वो ईच साउंड मेड बाय रेन इज रिपीटेड द नेक्स्ट इंस्टेंट बाय द बीटिंग ऑफ हिज हार्ट। ऐसा लग रहा है कि वो एक एक ड्रॉप उसके हार्ट बीट्स पर गिर रहे हो, राइट? ऐसी फीलिंग उसे आ रही है। वॉट ही हैज ओनली बीन इमेजिंग टिल नाउ स्टार्ट अपियरिंग बिफोर हिज आईज, राइट? तो वो जो कुछ भी इमेजिन कर रहा है राइट नाउ, वो एक अपनी ही इमेजिनेशन में पहुंच गया है, और वो इतनी डीपली वो उस इमेजिनेशन में पहुंच गया है कि वो जो भी इमेजिन कर रहा है उसे लग रहा है इट इज इन फ्रंट ऑफ हिम, ओके, इट इज इन फ्रंट ऑफ हिज आईज, ओके। As he is listening to the soft and continuous falling of the raindrops on his roof, all his memories come back to him, but they are not discrete and separated from each other. What happened? कि जैसे जैसे वो बहुत ही सॉफ्ट कंटिन्यूअस, वो वी कैन से कि ही हैज बीन लॉस्ट, डीपली लॉस्ट इन रेनफॉल, ओके। वो एकदम कॉन्सेंट्रेटेड, वी कैन से कि वो एकदम लीन हो गया है रेनफॉल में, ओके। सो जैसे जैसे वो रेनड्रॉप्स की आवाज सुन रहा है, उसके रूफ पे गिर रही है, दैट इज सॉफ्ट एंड कंटिन्यूअस फॉलिंग, ऑल हिज मेमोरीज कम बैक, वो पूरी जितनी भी उसकी फॉन्डेस्ट मेमोरी थी वो सारी रिकॉल होनी शुरू हो गई है। बट ऐसा नहीं कि वो मेमोरीज में चला गया तो वो रेन को भूल गया, ऐसा नहीं। दैट दीज मेमोरीज एंड रेनफॉल समवेयर दीज हैव इट्स व्हाट वी कैन से के रिलेशन है दोनों का कहीं ना कहीं। सो सेपरेटेड फ्रॉम ईच अदर इज नॉट डिस्क्रीट एंड सेपरेटेड, ये एक दूसरे से अलग नहीं है। व्हाट दैट मेमोरीज एंड रेन, ओके, वो वहीं पे भी है, प्रेजेंस भी है, प्रेजेंट ऑफ माइंड भी है उसका, बट साथ में वो अपने मेमोरीज में भी खोया हुआ है। इंस्टेड दिस मेमोरीज हैव फॉर्मड अ पैचवर्क बाय बिकमिंग एटविंड विद अनदर। सो दैट मेमोरीज इज समथिंग वी कैन से के एक पैचवर्क का काम कर रही है। पैचवर्क का मतलब क्या होता है कि डिफरेंट डिफरेंट हम क्लोथ्स में जो वर्क नहीं करते हैं, राइट, डिफरेंट क्लोथ्स को, टेक्सचर्स को एक साथ लेके सीव करना, सी देना, ओके। तो वो एक अलग ही टाइप का एक अट्रैक्शन होके बाहर आता है, तो इट इज समथिंग लाइक दैट। सो व्हाट ही इज सेइंग, दीज मेमोरीज हैव फॉर्मड अ पैचवर्क बाय बिकमिंग एंटविंड विथ वन अनदर। एंटविंड यानी जुड़ा हुआ, ओके। तो ये मेमोरीज एक पैचवर्क का काम कर रही है, मींस एक साइड एक रेनफॉल आ रहा है और उस पे पैचवर्क का काम क्या, उसे और अट्रैक्टिव कौन बना रहा है, इंस्टेड वी कैन से दैट इज द मेमोरीज, ओके। सो ये रेनफॉल और मेमोरीज ये दोनों एंटविंड है विथ वन अनदर, दैट इज जुड़ा हुआ है। द मेमोरीज आर लार्ज इन नंबर्स एंड हैव फॉर्म्ड अ क्लस्टर इन हिज माइंड, ओके। मेमोरीज बहुत सारी है, जैसे हमने एक मेमोरी देखी कि ही इज समवेयर रिकॉलिंग ऑल सच मेमोरीज विच इज रिलेटेड टू हिज मदर, ओके। सो देर आर नंबर्स ऑफ मेमोरीज इज हैविंग एंड दैट मेमोरीज हैज फॉर्म्ड अ ग्रुप और क्लस्टर, वो क्लस्टर्स के फॉर्म में आ रही है, वो ग्रुप के फॉर्म में आ रही है, ओके।
The poet describes the first memory that he can actually identify among the patchwork of his memory. Okay, so सबसे पहली memory जो वो describe कर रहा है, जो उन सारी memories में से सबसे उभर के आ रही है या सबसे ज्यादा उसकी fondest memory है या patchwork का काम कर रही है, वो attractiveness का काम कर रही है, और वो memories क्या है? He remembered that during his childhood, his mother used to look at him and his siblings are as they were sleeping and having pleasant dreams. वो क्या याद कर रहा है? Poet is recalling his mother, his childhood time, right? When his mother used to look at him and his siblings. जब वो उसके भाई बहन, उसके siblings और poet जब सो रहे होते हैं in his childhood, okay? जब वो छोटा था, right? वो और उसके भाई बहन जब सो रहे होते हैं, उनके siblings जब सो रहे होते हैं दोनों, तो उसकी mother उन्हें stare कर दिया किया करती थी, as they were sleeping and having pleasant dreams. तो उसकी मदर उन बच्चों को देखा करती थी कि वो कैसे अपने सपनों में खोए हुए हैं. Obviously, while sleeping, we have lots of dreams. So mother used to look at the children that they are having a very pleasant dreams. They are enjoying a pleasant dreams. तो ये चीजें शायद उसे पता थी कि उसकी मदर उसे देख रही है. तो वो एक चाइल्डहुड मेमोरी उसको रिकॉल हो रही है, हमें पता होता है, राइट? या फिर मम्मा दूसरे दिन शायद हमें बताती है कि तुम नींद में ऐसा कर रहे थे या ये कर रहे थे या व्हाटएवर. ओके, सो थ्रू दैट उसे पता है कि उसकी मदर उसे देखती थी, राइट? उन बच्चों को, यानी उन पोएट और उसके सिब्लिंग्स को देखा करती थी कि हाउ दे आर एंजॉइंग देयर प्लेजेंट ड्रीम्स. हिज मदर वुड मेक अ पॉइंट to look at them every night, for she knew what she would not see them again fill the next morning, right? Again, let me read that this. His mother would make a point to look at them every night, for she knew she would not see them again fill the next morning. See, ये जो sentence मैंने इसलिए दो बार read किया क्योंकि उसकी mother क्या चाहती कि आज की जो भी मेमोरी है उसे वो स्टोर करना चाहती है. मेमोरी नहीं, वी कैन से कि आज जो भी हो रहा है, वी ऑलवेज से ना कि लाइफ आज ही है, वी शुड लिव इट एट वंस, अभी ही जी लेनी चाहिए. वी शुड नॉट वेट फॉर टुमारो, राइट? कि हम कल कर लेंगे या हम कल जी लेंगे या हम कल देख लेंगे. नो, लाइफ इज अनसर्टेन. सो समवेयर हिज मदर नो दिस पॉइंट कि ये जो थिंग है, आज शायद वो बच्चे शायद नींद में, यू हैव सीन के छोटे जो बच्चे होते हैं, राइट? वो नींद में हंसते हैं या ऐसे, आपने देखा होगा. तो हर एक पेरेंट्स ये सोचता है कि ये चीज कल शायद देखने मिली या कल कुछ नया होगा. बट राइट नाउ व्हाट इज गोइंग ऑन, वो कैप्चर करना, उसको याद रखना या उसे देखना, उसे एंजॉय करना, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो दैट इज द सेंटेंस हियर. फॉर शी न्यू शी वुड नॉट सी देम अगेन फिल द नेक्स्ट मॉर्निंग. ओके, सो नेक्स्ट मॉर्निंग में शायद वो इस चीज को वापस नहीं देख पाएगी, बिकॉज शायद वो नेक्स्ट मॉर्निंग में कुछ और देख लेगी. सो टिल दैट नेक्स्ट मॉर्निंग क्या होगा कि कुछ और नई चीज आ जाएगी. बट ये जो है ये भी एक स्पेशल थिंग है, राइट? सो हिज मदर वुड बैंड डाउन एंड वॉच ओवर हिम इन पर्टिक्यूलर. तो उसकी मदर क्या करती थी, वहां बैंड डाउन होके वो देखती थी ध्यान से कि उसके बच्चों के एक्सप्रेशंस क्या है नींद में, वो स्माइल कर रहे हैं या अगर सी इट डिपेंड्स ऑन द ड्रीम, राइट? वो एक प्लेजेंट ड्रीम है तो आपके फेस पर एक पीसफुल एक्सप्रेशंस आ जाते हैं. अगर ऐसा कुछ है तो हंसी आ जाती है, डरावने होते तो वो एक डरा हुआ चेहरा दिखता है. गेटिंग? सो उसकी जो पोएट की मदर है वो देखती थी बैंड डाउन होके कुछ पर्टिक्युलर चीजों को. These memories are evoked as he listens to the repetitive rhythm of the raindrops as they are falling on his roof. तो ये सारी memories which is related to his mother and all such kind of memories evolved, यानी ये वो जैसे suddenly जागृत हो गई, वो memories वो सारी evoked हो गई. और just क्यों, कैसे evoked हुई? Listen to the repetitive rhythm. वो rainfall जब गिरता है और उसके roof पे जिस तरीके से आवाज आ रही है, it is something like a music. It is, वो एक बहुत rhythmic sense में गिर रही है. और वो rhythm of the raindrops which were falling on his roof, वो सारी memories को उसने evoked कर दिया.
सो नाउ लेट्स मूव टू द पोयम. अब हम इस पोयम को लाइन टू लाइन रीड आउट करेंगे. मैं वर्ड मीनिंग्स भी साथ में बताती जाऊंगी, सो प्लीज डू कॉन्सेंट्रेट हियर, क्योंकि मैंने पूरी पोयम एक्सप्लेनेशन दे दिया है, बट लाइन टू लाइन एक्सप्लेन करना दैट इज इम्पॉर्टेंट, राइट? सो प्लीज पे कॉन्सेंट्रेट हियर. सी रेन ऑन द रूफ व्हेन द ह्यूमिड शेडोज होवर Over all the stairs fears. Okay, so when the humid, what is humid? हम कहते हैं ना आज का क्लाइमेट बहुत ह्यूमिड क्लाइमेट है, और वी कैन से आज ह्यूमिडिटी बहुत ज्यादा है, राइट? तो ह्यूमिडिटी का मतलब क्या होता है? When there is presence of water in air. Okay, तो गीला गीला सा जो एटमोसफियर, वी कैन से दैट इज ह्यूमिड क्लाइमेट. ओके, सो यहाँ पे क्या बोला है? When the humid shadows hover. Now this hover क्या है? Hover, that is hang on. तो ह्यूमिड शेडोज इन शॉर्ट क्या बता रहे? क्लाउड्स, दैट इज द क्लाउड्स विच आर फुल ऑफ वॉटर. ओके, यूजुअली जब समर सीजन में आप क्लाउड्स देखोगे तो दीज आर नॉट ह्यूमिड क्लाइमेट्स, सॉरी ह्यूमिड शेडोज, राइट? सो हियर दिस टाइम इट इज अ ह्यूमिड शेडोज, दैट इज अ क्लाउड फुल ऑफ वॉटर्स हैंगिंग ओवर द स्टेरी फियर्स. स्टेरी फियर्स यानी स्टेरी मीन्स स्टार्स, ठीक है? स्टेरिस्फियर्स यानी स्टार जो है वहां पे. तो इन शॉर्ट ये बता रहा है कि ये जो ह्यूमिड शेडोज है, जो क्लाउड्स है, वो हैंग ऑन हो चुके हैं स्काई में, और जिसने क्या कर दिया? ओवरऑल द स्टेरिस्फियर्स यानी स्टार्स को कंप्लीटली इनविजिबल कर दिया, ढक दिया है, बिकॉज क्लाउडी एटमोस्फियर हो चुका है. एंड द मेलनचोली डार्कनेस. तो मेलनचोली का मतलब होता है सैड. ओके, सैड होना, दुखी होना. Okay, this word means sad. The and the melancholy darkness. अब suddenly cloudy atmosphere हो गया है, इसलिए darkness आ गया. तो वो darkness कैसा लग रहा है poet को? It is something that sad. It makes him sad. Gently weeps in rainy tears. और क्या लग रहा है? Weeps यानी रोना. Okay, so gently weeps in rainy tears. ऐसा लग रहा है कि कोई इंसान रो रहा है और उसके आंसू गिर रहे हो in terms of, in form of rain. What a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed. तो उसे इस हालत में सबसे ज्यादा blissful क्या लग रहा है? Blissful, we can say utmost joy उसे कौन दे रहा है इस हालत में? वो उसे लगता है कि to press the pillow. Press the pillow in the sense के pillow पर सर रख के सो जाना. और वो भी कौन सा pillow? कहाँ का है उसका? Cottage chamber के bed का. उसका जो cottage है उसमें chamber, that is a type of room. जहां उसका बेड है वहां जाके. एंड लाई लिसनिंग टू द पैटर ऑफ द सॉफ्ट रेन ओवरहेड. अब वो क्या बोल रहा है कि एंड लाई वहां पे लेट जाना, लाइक यानी झूठ नहीं, दैट इज लेटना, राइट? लेटे हुए पैटर यानी एक टाइप ऑफ पैटर्न वी कैन से, ठीक है? साउंड ऑफ रेन फॉलिंग ऑन द रूफ वी कैन से, ठीक है? जो बारिश गिर रही है उसके रूफ पे, वो जो पैटर आ रहा है, वो जो आवाज आ रही है, राइट? दैट इज ऑफ द सॉफ्ट रेन ओवरहेड. उसके ओवरहेड यानी उसके रूफ पे वो लेटा हुआ है और उसके ऊपर जो बारिश की जो बूंदों की आवाज आ रही है, ड्रॉप्स की जो आवाज आ रही है, उसको आराम से सोते हुए वो सुनना चाहता है. एवरी टिंकल ऑफ द शिंगल्स ऑन द शिंगल्स, सॉरी एवरी टिंकल ऑन द शिंगल्स. एवरी टिंकल दैट इज द साउंड विच इज मेड बाय रेन ड्रॉप्स, दैट इज अ टिंकलिंग साउंड. On the shingles, I have explained that is a rectangular tiles on that roof. तो उस पर जो भी droplets की आवाज आ रही है, it something like tinkling, okay? Has an echo in the heart, right? जैसे echo means हमें पता है, right? कि हम जो अगर आप खाली room या mountainous areas में जाके अगर आप चिल्लाते हो, right? या फिर आप जो भी बोलोगे वो echo होगा, यानी वो आवाज आपको repeat सुनाई देगी. That is, ऐसा लग रहा है कि वो एक एक ड्रॉप एको हो रही है इन द हार्ट. वो एक एक ड्रॉप उसकी हार्ट बीट्स की तरह फील हो रही है. वहां उसकी वो वहां उसका रेन ड्रॉप हो रहा है और यहां उसकी हार्ट बीट्स उसके बेस पे चल रही है. ओके, सो दैट इज एको सुनाई दे रहा है उसको. एंड अ थाउजेंड ड्रीमी फैंसीज इन टू बिजी बींग स्टार्ट. और थाउजेंड्स ऑफ ड्रीम्स या वो थाउजेंड्स ऑफ वो एक ख्याल में खो गया है, राइट? वो ड्रीमी हो गया है कंप्लीटली. और वो भी कहा? इन टू बिजी बींग स्टार्ट, राइट? जहां पे वी कैन से कि हम यूजुअली ऐसा सोचते हैं कि बहुत बिजी है या हमारे पास टाइम नहीं होता है, बट यहाँ पे क्या हो गया है कि इमेजिनरी स्टोरीज इन माई माइंड
उसकी उसके माइंड में क्या हो रही है, देर आर लॉट्स ऑफ इमेजिनरी स्टोरीज रनिंग ऑन, ओके, एंड अ थाउजेंड रिकलेक्शंस वीव देयर एयर थ्रेड्स इनटू वूफ. व्हाट इट मींस कि बहुत सारी मेमोरीज, रिमेम्बरेंस, राइट, बहुत सारी मेमोरीज, थाउजेंड्स रिकलेक्शंस दिमाग में आ गए हैं, थाउजेंड्स ऑफ मेमोरीज याद आ रही है. ऐसा लग रहा है कि वीव देयर एयर थ्रेड्स इनटू वूफ, वीव करना, दैट इज ड्रीमी मेमोरीज को, जैसे हम नहीं, मैंने वो कहा आगे समझाया आपको, एंटविंड करना, राइट. सो वो एंटविंड हो रहा है, एंटविंड यानी उसकी मेमोरीज और रेनफॉल दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, राइट. ऐसा लग रहा है कि वो दोनों को सी, वो पैचवर्क जो मैंने कहा, राइट, ऐसा लग रहा है कि वो पैचवर्क एक अट्रैक्टिवनेस के थ्रू बाहर आ रहा है, उभर के आ रहा है. एज आई लिसन टू द पैटर ऑन द रेन अपॉन द रूफ, सी एवरी पैराग्राफ की लास्ट लाइन कॉमन है, एज आई लिसन टू द पैटर ऑफ द रेन अपॉन द रूफ, ओके, दैट इज द साउंड ऑफ रेन ड्रॉप्स ऑन द रूफ, ओके. Now in memory comes my mother, as she used to in years agone, right? What he is saying, कि अब एक memory मेरे दिमाग में आ रही है, and that is the memory of my mother, right? Or as she used in years agone, यानी ये बहुत years पहले की बात है, बहुत पुरानी बात है. To regard the darling dreamers, here who are the darling dreamers? These dreamers are poet and his siblings, okay? यहाँ पे डार्लिंग ड्रीमर्स कौन है, क्योंकि उसकी वो क्या कर रहा है, अपनी मदर की मेमोरी को याद कर रहा है जब वो छोटे थे, व्हेन दे वर चाइल्ड चिल्ड्रंस, राइट. सो वो और पोएट और उसके सिबलिंग्स जब सोते थे तो उसकी मदर उसे स्टेयर कर दिया करती थी. स्टेयर करना यानी उन्हें देखा करना, राइट. शी यूज टू लुक टू द चिल्ड्रंस दैट हाउ दे आर ड्रीमिंग. सो हियर द डार्लिंग ड्रीमर्स आर द चिल्ड्रंस. Air, she left them till the dawn. तो वो क्या करती थी, उन्हें लेट तक इसी तरह देखती रहती थी, till morning. Okay, that is air means before she left them till the dawn. Dawn यानी early morning we can say. Okay, so she used to see, think that ये शायद next morning देखने नहीं मिले. Okay, तो ये कभी भी ऐसे moments वो left नहीं करती थी. ओ आई फील हर फॉन्ड लुक ऑन मी. तो अभी भी उसे वो राइट नाउ वो रेनफॉल को जैसे एंजॉय कर रहा है, रेनड्रॉप्स को सुन रहा है, बट राइट नाउ ही ऑल्सो फीलिंग दैट उसकी मदर जो फॉन्डनेस की तरह उसके सामने देखती थी, फॉन्ड लुक जो देती थी, वो अभी भी उसे वो फील हो रहा है. एज आई लिस्ट टू दिस रिफ्रेन, क्या कह रहा है, एज आई लिस्ट टू दिस रिफ्रेन, रिफ्रेन से वी कैन अ पार्ट ऑफ सॉन्ग दैट इज रिपीटेड, ओके. सो यहाँ पे वो जो भी फीलिंग्स है वो बार बार रिपीट हो रही है, दैट इमोशंस, दैट वी कैन से रिमेम्बरेंस, दैट मेमोरीज आर बीइंग रिपीटेड, ओके. तो ऐसी बहुत सारी मेमोरीज है जो रिपीट हो रही है, लिस्ट ऑफ दिस, ऐसी पूरी लिस्ट है उसके पास कि वो क्या क्या याद करे. Which I played upon the shingles by the patter of the rain. और ये सारी memories उसने कहाँ play की है, play करने यानी a type of जैसे वो musical way में वो बोल रहा है कि played upon the shingles. वो shingles पे कौन play कर रहा है actually right now? That is the rainfall. Raindrops जो shingles पे गिर रहे हैं और उसमें जो rhythm create हो रही है, right? वो rhythm की ऐसा लग रहा है कि वो memories के form में जा रहा है. He is floating in that memories, okay? With that raindrops. So by the patter of the rain, that is again that raindrops are falling on that shingles and that rhythm which is forming, that is the patter of the rain. So what who is our poet? That is Scott Skinny. Okay. So hope students you got this poem properly, and even if you have any doubts, you can go through this video again and again. I hope you'll get it clearly. Okay, because I have mentioned all such important points. I have mentioned the summary. I have given the explanation of the poem, right? And in next lecture of this, we are going to study the figures of speech of the poem. Okay, so next lecture of our will be the figures of speech of Rain on the Roof. So take care. Bye-bye.